हेलो एवरीवन, वेलकम टू एटेक्शन चैनल। आपको अपने एटेक्शन चैनल में स्वागत है। आज इस वीडियो के माध्यम से हम एक न्यू वैकेंसी के बारे में फुल डिटेल से जानेंगे कि इस वैकेंसी में फॉर्म को अप्लाई करने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, कौन कौन से ब्रांच के लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, किस डिपार्टमेंट से वैकेंसी को निकाला गया है और इस कंपनी में जॉब करने पर हमें कंपनी के द्वारा क्या क्या बेनिफिट देखने को मिलेगा। फुल डिटेल के माध्यम से आज हम इस वीडियो में जानेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए, जिससे कि आने वाला हमारा हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और आप सबसे पहले फॉर्म को अप्लाई करें। यदि आपने टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो आप टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि आपको समय समय पर वीडियो का नोटिफिकेशन टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर भी मिलता रहे। तो जो वैकेंसी आई हुई है, टॉपर इंडिया प्राइवेट लिमिटेड की तरफ से वैकेंसी को निकाला गया है। तो यदि आप भाई इस जॉब के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आप वीडियो को फुल देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, जिससे आपसे कोई भी जॉब इन्फॉर्मेशन की डिटेल छूटे ना। इस वैकेंसी को जो है लिंक्डइन पर डाला गया है, मेहुल पार्मर जी के द्वारा एक दिन पहले ही डाला गया है। जॉब अपॉर्चुनिटी एट टॉपर इंडिया पीवीटी एलटीडी, वी आर हायरिंग डिप्लोमा इंजीनियरिंग ट्रेनिंग के लिए वैकेंसी डीईटी के लिए निकाली गई है। जो डिपार्टमेंट रहेगा, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के लिए वैकेंसी है। जो वॉक इन इंटरव्यू ऑफलाइन कैंपस रहेगा। जो डेट है 5 अगस्त और 6 अगस्त को रहेगा। टाइम जो दिया हुआ है 9 बजे से लेकर के 12 बजे तक का रहेगा। लोकेशन प्लॉट नंबर 56 to 61, GIDC मंडल, जैपनीज इंडस्ट्रियल जोन सेकंड, विथलपुर मंडल, अहमदाबाद, गुजरात 382120 रहेगा। एलिजिबिलिटी जो मांगा हुआ है, डिप्लोमा इन मैकेनिकल ऑटोमोबाइल मांगा हुआ है। डॉक्यूमेंट जो वहाँ पर आपको लेकर जाना है, आपका अपडेटेड रिज्यूम होना चाहिए। एजुकेशनल सर्टिफिकेट जो भी आपका डिप्लोमा, हाई स्कूल, इंटर जितनी भी मार्कशीट है उसको भी आप लेकर जाना है। आईडी प्रूफ, आधार कार्ड, पैन कार्ड का आईडी प्रूफ लेकर जाना है। पासपोर्ट साइज फ़ोटो, आप पासपोर्ट साइज 2-3 फ़ोटो 4-5 ले जा सकते हैं। और जो है आप यहाँ पर डिटेल कॉन्टैक्ट, उनका ईमेल आईडी भी दिया हुआ है। आप ईमेल आईडी के जरिए से जो भी आपके क्वेश्चन है उनसे पूछ भी सकते हैं, जो से भी आपको उनसे एक बार पता भी कर सकते हैं। तो नीचे दिया हुआ है टॉपर इंडिया, वी आर हायरिंग डीईटी डिप्लोमा इंजीनियरिंग ट्रेनिंग के लिए वैकेंसी है। तो यदि भाई आप इस जॉब के लिए इंटरेस्टेड हैं और ऑफलाइन कैंपस में इंटरेस्टेड हैं तो आप वहाँ पर जा करके ऑफलाइन कैंपस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और भी बहुत सारे जॉब इन्फॉर्मेशन के वीडियो हमारे चैनल पर पड़े हुए हैं, आप चाहें तो उनको भी देख करके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और भी आपको जिस टॉपिक पर वीडियो चाहिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम उस पर वीडियो भी बनाएंगे और आपके जो भी प्रश्न होंगे उनके हम ज़रूर से ज़रूर जवाब देने की कोशिश करेंगे। तो हमने ऑटो कैड डिजाइनिंग का भी वीडियो भी चैनल पर बना रखा है। यदि आप डिजाइनिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप ऑटो कैड का भी वीडियो देख करके ऑटो कैड सीख सकते हैं। तो वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।